अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के नाम का फज़ल शुक्र के साथ आज का व्लॉग करते शुरू। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शुक्रिया। मैं अपने तोतों को 3 सिरप पिलाता हूँ, कैल्शियम भी, वाइडालिन और डिस्प्रोल। कैल्शियम भी और वाइडालिन कैल्शियम के लिए होता है, जिनकी हड्डी मजबूत होती हैं, उनके पैरों में शाइनिंग आती है। डिस्प्रोल अगर आपके बर्ड पार्ट फुला के बैठे हैं, अगर फूल के बैठे हैं, एक साइड पे कोने पे बैठे हैं, कुछ भी ना करें, ना हिले ना खेलें, ना आवाज़ ना विस्लिंग करें, ना मैटिंग करें, तो डिस्प्रोल आप उनको रात को दे दें, सुबह उनका पानी चेंज कर दें तो फिर इंशाल्लाह आपके बर्ड ठीक हो जाएंगे। मैं अपने तोतों को दाने के अंदर इवियन कैप्सूल 2 मिला के देता हूँ। 1 kg दाने के अंदर 2 इवियन कैप्सूल ये देता हूँ। और अब नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।